उपस्थित मानवों, सत्संग प्रेमी माताओं, बहनों और भाइयों, प्रेम से बोलो हरि शरणम। सूखी खांसी, 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। जो भाई बहन वीडियो देख रहे हैं, गुरुदेव के स्वास्थ्य के लिए श्वास प्रदायक मंत्र एक बार कम से कम जपेंगे। अच्युतानंत गोविंद नाम उच्चारण भेजात नश्यन्ति सकला रोगा सत्यम सत्यम वदाम्यम। इस मंत्र को जप करेंगे जो भाई बहन वीडियो देख रहे हैं। आनंद है।